राहुल सतरकर दिस इज द फर्स्ट ओवर राहुल नाउ गोइंग टू बी स्टार्ट अ फ्रेश ओवर दिस इज द फर्स्ट ओवर विल बी टेकिंग चार्ज सॉरी राहुल नहीं वो सूरज को लाया गया है अक्षय विल बी टेकिंग स्ट्राइक हियर इज अ टॉल मैन वैभव पीएसआई फ्रॉम कुरुचरण पीएस सॉरी माइना पीएस एटलीस्ट 40 to 50 रन्स इट कुड बी द गुड टारगेट अगेंस्ट कुरुचरण दिस इज द सिग्नल कमिंग फ्रॉम अंपायर बाबू वेल नोन पर्सन वेरी एक्सपीरियंस अंपायर बोथ दामो एंड बाबू Now Rahul, sorry, Suraj is going to be start a fresh over. Now Akshay will be taking strike. Suraj ready to bowl. Oh, this is a beautiful delivery. Just a bit and outside of stump. He wanted to loft it over to the long on region, but not a good contact with the bat. And there's a dot ball. What a good bowling. At least 45 to 50 runs. It could be a good target. Suraj, once again. The long run up from commentary box end. Right arm. The short delivery, and there's a fielder is coming there, and what a catch taken by his own bowling, Suraj. And first wicket is back into the pavilion now, Sankalp. Just newcomer joining us here, Sankalp. Maachi boundary rahuna kata, please. Minar. Ek kaafi badhiya khiladi hai, Kankun area ke. Filhal wo khade hai third man ke disha mein. Aur ye Vaibhav abhi strike lenge. Ek lambe kad ka khiladi Suraj ke samne. Vaibhav PSI. From Maina. Sorry, Kurcharam. Oh, this time. Aur ye 4 run. Aur total score 5. Score now moves up to. Naye ballebaz Sankalp filhal no striker par khade hai. पांच रन अब तक बन चुके हैं एक विकेट गमा चुके हैं देखेंगे वैभव अपने बल्ले का क्या फायदा उठाते हैं क्योंकि एक लंबे कद का खिलाड़ी है अभी कुछ यहां पर तब्दीली कुछ बातचीत गेंदबाज के पास और वापस अपने जगह पर लॉन्ग ऑन के क्षेत्र में सूरज नाउ रेडी टू बॉल द टॉल मैन वैभव और दिस टाइम ब्यूटीफुल Oh, this is a nicely scared away. Oh, they nicely fielded to the point region. And they get one single. Now score moves up to 6. Now Sankalp will be taking strike here. In front of Rahul. So far 6 runs on the board. Already 1 wicket back into the pavilion in the name of Akshay. Now Sankalp, very experienced batsman, will be taking strike. You have to see. He has to show his ability. Right arm over. This time. This time a beautiful delivery. Just a bit outside the leg stump.
Not a good contact with the bat, and there's a single leg by declared by umpire Babu. With the help of the single, score now moves up to 7-1. Two balls to go. Rahul. Suraj now ready to bowl. Oh, this time completely miss. And well cut wicket keeper behind the wicket. And there's a dot ball. Score just remain on 7-1. It's a tall man. Suraj Pagi is bowling so far very nicely, very accurately, very economically. So far not giving any chances to batsman hit the boundary of sixes so far. Suraj Pagi now bowl to Oh, this time lofted over to the cover. Oh, there is a boundary coming up. And it's a six more. What a shot by Vaibhav. And that's the end of the very first over. A score 13-1. थैंक यू डीजे. और इस भी एक ओवर समाप्ति पर स्कोर बनता हुआ 13 रनों पर. लगभग अच्छी गेंदबाजी यहां पर हो रही है. माइना कूट तो रिंग उधर और नए गेंदबाज के रूप में आते हुए यहां पर आशुतोष और स्ट्राइक पर रहेंगे संकल्प ऑन स्ट्राइक बॉलर आशुतोष. हालांकि इनका सपोर्ट बहुत ज्यादा देखने के लिए मिल रहा है यहां पर माइना कूट तो रिंग की तरह से. हालांकि बहुत चिल्ला जरूर रहे हैं. और यहाँ पर लगभग दिशाहीन गेंदबाजी. लगभग 110 किलोमीटर पर आर के रफ्तार से गेंदबाजी जरूर गए लेकिन यह बॉल जाएगी. दिशाहीन गेंदबाजी यहाँ पर. एक रन जुड़ता हुआ यहाँ पर आशुतोष एक और एक बार तैयार होते हुए. हालांकि इनका सपोर्ट बहुत ज्यादा देखने के लिए मिल रहा है यहाँ पर प्रसाद के तरफ से. हालांकि बहुत चिल्ला रहे अपने टीम के लिए. और यहाँ पर बॉल जाएगी सीमा रेखा के बाहर 6 रनों के लिए. लगभग अच्छी बल्लेबाजी यहाँ पर दिखने के लिए मिलती है. इस चक्के से स्कोर बढ़ता हुआ 20 रनों पर. लगभग अच्छी टोटल की ओर जरूर बढ़ेगी यहां पर. यहां पर और एक बार उठाकर मारने की कोशिश लेकिन गति में परिवर्तन करते हुए यहां पर लगातार. लगभग अच्छी गेंदबाजी यहां पर आशुतोष द्वारा. यहां पर प्रसाद लगातार चिल्ला रहे हैं अपने टीम के लिए. और इस बीच यहां पर लगातार दूसरा डॉट बॉल. लगभग अच्छी गेंदबाजी यहां पर. अच्छी वापसी करते हुए छक्का जरूर जड़ा है इनके ओवर में लेकिन अच्छी वापसी करते हुए लगभग 2 गेंद डॉट बॉल के रूप में. अलग ऐसे कम ही देखने के लिए मिलता है. और यहाँ पर संकल्प फुल टॉस जरूर मिला था लेकिन फुल टॉस का कोई फायदा नहीं उठा सके. एक ही रन से यहाँ पर संतुष्ट होना पड़ेगा. वाइबॉय ऑन स्ट्राइक. देखते हैं क्या करते हैं.
और यहाँ पर लगातार दूसरा उल्टा जरूर था और यहाँ पर मिस फील्डिंग से एक रन चुराने में कामयाब यहाँ पर कुर्चेरिम पुलिस स्टेशन। और इस एक रन से स्कोर बढ़ता हुआ 22 रनों पर। और यहाँ पर उठाकर मारने की कोशिश तो जरूर की थी लेकिन डॉट बॉल के रूप में लगभग मीनार यहाँ पर अच्छी फील्डिंग करते हुए। हालांकि मीनार अच्छे बल्लेबाज जरूर है और दो ओवर समाप्ति पर स्कोर बनता हुआ 22 रनों पर। लगभग अच्छी गेंदबाजी यहाँ पर माइना कुर्तरीम की तरफ से नए गेंदबाज के रूप में आएंगे मिस्टर राहुल सदरकर। देखते हैं क्या करते हैं। हालांकि प्रसाद यहाँ पर लगातार चिल्ला जरूर रहे अपने टीम के लिए बहुत बड़ा सपोर्ट करते हुए। हालांकि केवल अकेले ही चिल्ला रहे हैं। राहुल तो क्या आवाज इन मरे कौन बॉय चीयर्स वो मायना बुल्स। लगभग अच्छी गेंद और पहली गेंद यहाँ पर दिशाहीन गेंदबाजी। अपनी दिशा खोते हुए लच्ची लाइन जरूर थी लेकिन दिशाहीन गेंदबाजी। राहुल सदरकर है हालांकि अच्छे कप्तान जरूर है। देखते हैं कप्तान अपने टीम के लिए क्या योगदान करते हैं। यहाँ पर पहली गेंद वाइड बॉल की दिशा में और यहाँ पर उठाकर मारने की कोशिश और यहाँ पर मिस फील्डिंग करते हुए। इस मिस फील्डिंग से कोई रन नहीं जुटता केवल एक ही रन मिलता हुआ यहाँ पर गुर्जरिम पुलिस स्टेशन के लिए। लगभग अच्छी गेंदबाजी जरूर हो रही है यहाँ पर पूरा रोक दिया गया है। और अब उठाकर मारा है बॉल जाएगी सीमा रेखा के बाहर 6 रनों के लिए। स्वप्निल के बल्ले से निकलता हुआ पहला डाबर च्यवनप्राश छक्का। संकल्प के बल्ले से निकलता हुआ यहां पर पहला डाबर च्यवनप्राश 6 रनों के लिए बाउंड्री लाइन के बाहर। बहुत ही लाजवाब बल्लेबाजी यहां पर हालांकि बहुत देर बाद देखने के लिए मिल रहा है। यहाँ पर पूरा दबाव डाला हुआ है यहाँ पर माइना कुर्तरीम ने कुर्चेरिम पुलिस स्टेशन के। और यहाँ पर क्लीन बोल्ड होते हुए लगभग अच्छी वापसी यहाँ पर कप्तान द्वारा। हालांकि एक विकेट जरूर चटका है संकल्प के रूप में। हालांकि प्रसाद आपको कर रहे हालांकि प्रसाद आपको क्या लगता है कितने स्कोर। नए बल्लेबाज के रूप में आते हुए यहाँ पर गौतम आप यहाँ से गौतम और यहाँ पर उठाकर मारने की कोशिश तो जरूर की थी लेकिन यहाँ पर एक ही रन मिलेगा। लगभग अच्छी गेंदबाजी यहाँ पर
और यहाँ पर उठाकर मारा है, बॉल जाएगी सीमा रेखा के बाहर 6 रनों के लिए। बहुत ही लाजवाब बल्लेबाजी यहाँ पर। यहाँ पर माइना को जीतने के लिए केवल 42 रनों की जरूरत यहाँ पर 18 गेंदों में। लगभग अच्छी बल्लेबाजी करते हुए यहाँ पर कुरचरिम पुलिस की तरफ से। हालांकि हमारे PSI जरूर स्ट्राइक पर गए थे, फुल टॉस जरूर मिला था इनको, लेकिन फुल टॉस का कोई फायदा नहीं उठा सके। लगभग अच्छी बल्लेबाजी यहाँ पर। ओवर टू सतीश। फिलहाल जीत का लक्ष्य उनके सामने 42 रन्स दे रिक्वायर इन 18 डिलीवरी। बोथ द ओपनर बैट्समैन आशुतोष एंड राहुल, राहुल वन स्ट्राइक। मायना माशा साइडी रावत प्लीज रिक्वेस्ट असा। And going to start a fresh over. They require 42 runs to win this match in 18 delivery. Now Viraj will be taking charge to bowl the first over from commentary box end. And left hand batsman, Captain Rahul, left hand batsman will be taking strike here. Now Viraj.
और सिग्नल आता हुआ अंपायर से कि मैच की शुरुआत होने जा रही है। और विराट कोहली भी स्टार्ट फ्रेश हुआ। ओह दिस टाइम जस्ट मिसिंग, जीरो शॉट खेलना चाहते थे राहुल कप्तान, लेकिन बल्ले का और गेंद का कुछ भी सहारा नहीं हुआ और जाने दिया विकेट कीपर के दस्तानों में। इस बार खेला और ये गेंद गई चार रन के लिए और इसी के साथ खाता खोला है चार रन के जरिए। नस्को नामूज अप टू फोर, ओपन द अकाउंट फॉर माइना फ्रॉम कैप्टन विराज। नॉट रेडी टू बॉल, सेकेंड ओवर सेकेंड डिलीवरी, रेडी टू बॉल विराज। द शॉर्ट डिलीवरी, ओ व्हाट अ गुड डिलीवरी, जस्ट कीपिंग लो एंड वेल कैट बिहाइंड द विकेट कीपर वैभव एंड जस्ट अ डॉट बॉल। नस्को जस्ट रिमेन ऑन फोर फॉर नो लॉस। Viraj now ready to bowl. Right arm. Oh, this time beautifully. Oh, there's a chance here. Square leg. Oh, he dropped the catch. Sankalp dropped the catch. And this is the lifeline for Rahul. And score now moves up to 5. Ek mauka tha, jivandan mila hai. Sankalp ke dwara catch wo अटेम्प्ट कर नहीं सके और विराज ने अभी अपना राइट हैंड बैट्समैन के लिए आर्म चेंज किया है आशुतोष के लिए। वाइस कैप्टन विराज नाउ रेडी टू बोल और दिस टाइम नाइसली नाइसली बोल्ड, व्हाट ए गुड बॉलिंग, डॉट बॉल, काफी बढ़िया गेंदबाजी, डॉट बॉल, बल्कि सोने पे सुहागा माना जाता है गेंदबाज के लिए, क्योंकि गेंदबाज का मनोबल जो है वो डॉट बॉल से ऊंचा होता है और अगली गेंद फेंकने के लिए उनमें जोश जरूर होता है। फिलहाल विराज की अगली गेंद, इस बार खेला बहुत बढ़िया गेंद और पहले ओवर का खेल समाप्त होने तक स्कोर जस्ट 5 रन्स विदाउट लूजिंग एनी विकेट। अंकेश अभी दूसरा ओवर कप्तान के सामने, एक काफी बढ़िया आयोजन कोलवा टाइगर और गुमटेश्वर के सहारे। अंकेश और अच्छी गेंद उठाकर मारने की कोशिश, लेकिन वहां पर एक रन जरूर मिलेगा, तब तक लॉन्ग ऑन के क्षेत्र में फील्ड करते आसानी के साथ एक रन मुकम्मल और इस एक रन के साथ स्कोर बढ़ता हुआ 6। एक काफी बढ़िया आयोजन यहाँ पर कोलवा टाइगर और कोलवा पीएस और उनका साथ देने के लिए घुमटेश्वर, और काफ़ी बढ़िया सफलता यहाँ पर प्राप्त होती हुई। लगभग चार दिन से यहाँ पर उनके स्टाफ कोलवा पीएस के स्टाफ, ज़्यादा करके राहुल स्वप्निल मेलसन और उनके स्टाफ विराज और उनके और पूरे स्टाफ काफ़ी बढ़िया मेहनत करते हुए, और इसी के साथ ये अच्छी गेंदबाजी यहाँ पर होती हुई और कुरचरम की तरफ से मायना को कुछ जोखिम उठाना ज़रूरी, क्योंकि अगर इसी तरह खेलते रहे तो मुझे लगता है काफ़ी मुश्किल यहाँ पर हो सकता है मायना के लिए। और ये गेंद हवा में, अब वैभव उसके नीचे और इसी के साथ ये पहला विकेट का पतन और ये
और फिलहाल दूसरी ओवर लेके आए हैं सूरज, सॉरी अंकेश तो चालू है, सूरज नए बल्लेबाज। फिलहाल यहाँ पर कप्तान का कुछ रणनीति बनानी होगी बल्लेबाज को, और सॉरी राहुल को, क्योंकि अगर इसी तरह मुझे खेलते रहेंगे, और अभी देखेंगे ये नो बॉल का इशारा यहाँ पर कुछ मुझे लगता है खिलाड़ी, और ये फ्री हिट का मौका। और ये काफी बेहतरीन गेंदबाजी यहाँ पर, और ये रन रन ये आउट नहीं हो सकता क्योंकि ये फ्री हिट था। सभी को लगा कि ये क्लीन बॉल हुआ, क्लीन बॉल जरूर हुआ, लेकिन गेंद नो बॉल थी, फ्री हिट पर आउट नहीं हो सकता है क्योंकि नो बॉल का फायदा नहीं उठा सके बल्लेबाज। और मुझे लगता है यहाँ पर कुछ जोखिम उठाना जरूरी दोनों बल्लेबाज को, हर एक गेंद पर प्रहार करना जरूरी, अगर जीत का लक्ष्य पूरा करना है तो 42 रन बनाने हैं। फिलहाल स्कोर अभी रुका हुआ है 7 रन एक विकेट खोने के बाद, और 35 रनों की जरूरत। और ये यहाँ पर खेला लेकिन सही टाइमिंग नहीं थी, गेंद के पीछे ताकत नहीं थी, और हल्का वहाँ पर पुश किया, तब तक एक रन आसानी के साथ, और स्कोर बढ़ता हुआ धीमी गति से 8 पर जाकर पहुँचा। और लगभग मुझे लगता है यहाँ पर कुछ चरम खा भी है इस मैच पर, क्योंकि काफ़ी बेहतरीन गेंदबाजी होती हुई दोनों ओर से विराज और अंकेश। इस बार खेला बहुत बढ़िया ऑस्ट्रेलिया की दिशा में, एक बाउंस और गेंद गई 4 रन के लिए एक टप्पे के बाद। दो ओवर का खेल समाप्त और सिर्फ 30 रनों की जरूरत, 30 रन रिक्वायर, 6 बॉल एंड 30 ओवर टू संदेश। हाँ संदेश, और यहाँ पर आखिरी गेंदबाजी के लिए आते हुए यहाँ पर नए गेंदबाज के रूप में यतीश यहाँ पर आते हुए, हालांकि एक ओवर में यदेश आखिरी ओवर में यहाँ पर 30 रन की जरूरत, और यहाँ पर उठाकर मारने की कोशिश तो जरूर की थी, लेकिन एक ही रन से यहाँ पर संतुष्ट होना पड़ेगा। यहाँ पर लगभग अच्छी गेंदबाजी करते हुए मेरे साथ हैं हमारे आज के मायना गुरुद्वारा के सपोर्टर मिस्टर प्रसाद, हालांकि आप क्या कहना चाहते हैं? मैं अभी यही आशा करना चाहता हूं और सूरज से आशा करना चाहता हूं कि 5 बॉलों में 5 सिक्सर मारे, यही। और यहां पर उठाकर मारने की कोशिश तो जरूर की थी यार, हालांकि आपने कहा जरूर, लेकिन यहां पर सूरज नहीं सुन पाए, यहां पर डॉट बॉल के रूप में नहीं, हमको मालूम था क्योंकि हमारा पीएस भी नजदीक है इधर से, कोई प्लेयर जरा क्या बोलते हैं उसको दूर है, इसके लिए हम लोगों को उनको एक चांस दिया है, आगे खेलो और जीतो। थैंक यू। और यहाँ पर उठाकर मारा है गेंदबाज, और बॉल जाएगी सीमा रेखा के बाहर, सूरज के बल्ले से निकलता हुआ यहाँ पर डाबर च्यवनप्राश छक्का। और इसी बीच यहाँ पर उठाकर मारने की कोशिश जरूर की थी, लेकिन एक ही रन मिलेगा यहाँ पर, लगभग अच्छी गेंदबाजी यहाँ पर देश के द्वारा। और हालांकि इन लोगों ने यहाँ पर कुर्जरिन पुलिस स्टेशन ने अगले राउंड में प्रवेश जरूर किया है, 3 गेंदों में यहाँ पर 22 रनों की जरूरत, लगभग एक तरफा मैच होता हुआ यहाँ पर। हालांकि पहले गेंदबाजी जिस तरह से मायना ने की थी, लग रहा था पूरा दबाव जरूर रखेंगे, लेकिन यहाँ पर और यहाँ पर लो फुल टॉस जरूर था लेकिन कोई फायदा नहीं उठा सके, हालांकि हेलीकॉप्टर शॉट मारने की जरूरत थी लेकिन कुछ नहीं कर पाए, केवल एक गेंद पर 21, बहुत ही मुश्किल काम बनता हुआ। और यहाँ पर मायना कुर्तरीम को वापस जाना पड़ेगा अपने पुलिस स्टेशन पर,
और इस बीच उठाकर मारा है और अच्छी फील्डिंग करते हुए अपने टीम के लिए 3 रन सेव कर दिया। और इसी तरह से खुरचरी पुलिस स्टेशन ने अगले राउंड में प्रवेश किया है। अगली मैच खेली जाएगी कोलवा टाइगर्स और खुरचरी पुलिस स्टेशन के बीच में। हालांकि इस मैच में बहुत ही आक्रामक होने की संभावना जरूर है। यहाँ पर कोलवा टाइगर्स अपनी स्ट्रेटेजी बनाते हुए अभी मैच होगा कोलवा और कुरचरिया पुलिस के बीच। अभी दूसरा मैच होगा कुरचरिया मैन कोलवा और मैन ऑफ द मैच के हकदार वैभव। वैभव प्लीज कम एंड कलेक्ट योर प्राइज। इस मैच का पूरा क्रेडिट चला जाता है पीएसआई गौतम की ओर। हालांकि अच्छे टीम मैनेज करते हुए पूरी तरह से रोक दिया गया माइना को और सपोर्ट भी बहुत ज्यादा करते हुए यहाँ पर माइना की तरफ से मिस्टर प्रसाद जर्सी नंबर 121। यार यहाँ पर प्रसाद कह रहे हैं इंशाल्लाह बॉयज प्लेड वेल। हालांकि सपोर्ट बहुत ज्यादा करता हुआ माइना बॉल्स प्लीज गो टू योर पुलिस स्टेशन एंड सर्व फॉर द पीपल। हाँ बैठे था आप जय पीआई बाब राजेन प्रभुदेसाई बाब वैभव सुंदर अशी त्याने बॅटिंग केली आणि सुख्या उभयले आणि आपल्या टीमिक त्याने जैतिवंत केलं। थँक्यू। आता मॅच जाता कोलवा आणि कुरचरम हांच्या मजगती आमागता दोन्ही कॅप्टन आणि टॉसा खातीर येऊचे। आय रिक्वेस्ट बोथ द कॅप्टन प्लीज